हेलो जी, गुड मॉर्निंग। देख सकते हो बाइक जो है लगभग 15 दिन के बाद जो है कोल्ड स्टार्ट हो चुकी है। अभी इसका पोस्चर थोड़ा 5-10 मिनट मुझे थोड़ा सा अजीब लगेगा, क्योंकि केलेक्स चला चला के ना अपना राइडिंग पोस्चर जो है ना हम खराब कर लिए हैं भाई। आराम से चलो चलो चलो। बहुत अजीब फील हो रहा है भाई, बहुत अजीब, बहुत। और चंदा चौक पे पहुंच चुके हैं और यहाँ से मारेंगे लेफ्ट। बताता हूँ एक एक कहानी। थोड़ा सा अजीब लग रहा है लेकिन मजा आ रहा है भाई, रियली बता रहा हूँ। सुपर बाइक रखने के बाद ना भाई एक अलग सी फीलिंग आती है। ये भाई बीच में ही ट्रक खड़ा कर दिया यार।